फ्रेंड्स, वुड कंपनी ने अपनी नई स्मार्ट वॉच इंडिया में लॉन्च कर दी है। क्या नाम है जो कि आपको लास्ट में बताऊंगा। चलो आज की वीडियो शुरू करते हैं। पहले इसके रेट की बात कर लेते हैं, जो कि 2000 रुपये इसका रेट रखा गया है। वॉच को आप अमेजन इंडिया से खरीद सकते हैं। इसकी सेल 11 नवंबर से शुरू होगी। स्मार्ट वॉच को ब्लू कलर की बात करें, ब्लू, ग्रे और ब्लैक कलर ऑप्शन साथ किया जा सकता है। इसकी और डिटेल की जान कर लेते हैं, इसकी स्पेसिफिकेशन बात कर लेते हैं। इसमें से कुल डायल वाली कंपनी की इस वॉच में 1.3 इंच का